Now they're like, another route is being told to us. There's no electricity since yesterday. Feels like -8. There's no phone connection, so couldn't call up anybody. It's around 3 hours journey from here. So now we have taken the cut for Udaipur. Basically, this is the Tande Kisawar road. So we have taken that road and we are driving towards Udaipur. From there, there will be another diversion for Mir Valley. Entered the road for Mir Valley and we are moving towards Khanjar, the last village on this road where we will be staying tonight. So that's the plan as of now. It's a very not well maintained road, but yes, there is a road actually. Just confirmed at the last village that this road is going to Khanjar, because we were in a confusion because our network is gone. It's taking 1.5 hours. Another village is coming up. Not sure which one is this. Over here the problem is there is no milestone, nothing written like which village we are crossing. So can't even make out. So we are removing the stones and moving ahead. Reaching Khanjar village. This road will end in next few meters.
Khanjar village, but unfortunately there is nobody called Ranjit Bodh whom we are searching. There is no network. Now we have to go back. Let's reverse. This is the evening from Rashil, and we couldn't reach Khanjar because there is a landslide and all the homestays in Khanjar are closed. So we are staying in Shukto. So surrounding is like, it's all covered with snow. Unfortunately, we are not able to do the trek tomorrow because it's all covered with snow, so we'll be trying to trek to a cricket ground over here and we'll trek over there. So we can't trek to Gompa Lake. That's what initially our target was, and do a night camping, but that's not possible because of lot of snow on that side, so we cannot do it. So that's how it is right now. So catch you in the evening. We are in the room, and it's a very basic room, and with a tandoor, and there are how many beds? 4 beds. Tandoor, 1 bed, 2 beds. I'm sleeping over here, and one more. Sabal. There's a toilet outside. That's a common toilet. That's a basic setup over here, and there is nothing special in this place, and I guess I can see snowflakes. Let's see. I'll just peep in from the window. Just give me a moment. Oh, I'm not well. I'm very tired, fatigued. It's all snow. Snowflakes. Snowflakes coming up. Tomorrow I can show my vehicle covered with snow. Okay. So that's it from tonight. We'll have dinner and we'll sleep. Let me fix my health. Hi, good morning friends. This is the next day morning in from Miar Valley, and we are staying at Shukto. So yesterday, as I told, we went to Khanjar and we got stuck in the mud. Somehow the vehicle got out and we came to this place, and we are staying in this homestay. We showed you the room where we were staying. It's a very basic one, and yes, that's what we lived in yesterday. And yesterday I had a good night's sleep and I'm fresh and I'm now feeling fit and fine. So that's how it is. And we thought that yesterday we thought that we'll go to a trekking to the cricket ground, but unfortunately yesterday night there was snowfall as well, so unfortunately we cannot go there because there would be a lot of snow, and they are telling that our feet will be dipping like 1.5 feet kind. So we are cancelling that plan. So yes, let me show you the vehicle because it's all dip, like it's mostly snow covered now. All snow covered peaks, totally covered all the side. So there was little bit of snowfall, you can see it's all covered. And it has frozen actually. It's frozen. It's all covered.
because after the snowfall, I don't know from when, the wind is blowing so hard, so this snow is totally hard now. Totally hard formation. So today we have a plan that we'll go to Rashel and we'll see what kind of activities we can have over there, and then we'll decide that whether we'll stay 2 days over there or a single day and move towards Manali. So that's the update right now. So let's see what happens. We'll catch up in some time. So hamare saath hai Ranjit bhaiya jo Miyar Valley se hain. Ranjit bhaiya, Miyar Valley ke bare mein kuch bataein. Miyar Valley एक मतलब बोले तो मियार का मतलब ये होता है कि एक फ्लावर ऑफ वैली से, मतलब मियार वैली का मतलब ये है. ये मियार वैली आपका जो आपका उदयपुर नामक एक छोटा सा टाउन है, वहाँ से आपका 30 किलोमीटर दूर ये आपका 30 से मतलब थोड़ा सा आगे आके मतलब पूरा मियार वैली 30 किलोमीटर का है. तो जैसे ही आप उदयपुर से अंदर एंटर करोगे तो आप मियार वैली की तरफ आओगे. तो जहाँ पे मैं अभी हूँ, ये मेरा छोटा सा गांव है खंजर. तो ये एक क्या होता है, स्टार्टिंग ट्रैकिंग पॉइंट है. यहाँ पे आपको होम स्टेज वगैरह मिल जाएगी, आपको कैंपिंग वगैरह. तो मियार वैली के बारे में सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि यहाँ पे मियार वैली है तो एक पुरानी वैली है, और यहाँ पे ज़्यादातर लोग मतलब खेती बाड़ी करते हैं. अपना मतलब जो जीवन यापन करते हैं वो अपना मतलब खेती बाड़ी पर निर्भर रहते हैं वो. और यहाँ पे ज़्यादातर लोग अपनी फसलों पे मतलब डिपेंड रहते हैं. यहाँ पे हम 6 महीने मतलब क्या होता है गिरियों में काम करते हैं, और 6 महीने हम मतलब विंटर्स में मतलब पूरा पैक रहते हैं. तो ये मियार वैली सबसे पहले फेमस इसलिए है कि यहाँ पे मतलब एक रूट है यहाँ पे थान पटन के जो कि मतलब एक ट्रैकिंग रूट है. और यहाँ से आगे आप जा सकते हो, यहाँ से आगे आप दस्कर पास, एक दस्कर वैली आती है, उसके लिए एक पास आता है गंगला पास. गंगला पास जाने के लिए आपका मतलब लगभग आपको अगर आराम से जाओगे आप हार्डली आपको 9 या 10 दिन लग जाएंगे. तो ये वैली एक हिसाब से मतलब फ्लावर्स ऑफ वैली भी कहते हैं. आप जब यहाँ पे मतलब जून जुलाई टाइम में आओगे तो यहाँ पे आपको वाइल्ड लाइफ जो नेचुरल जो फ्लावर्स होते हैं काफ़ी कई चीज़ें मतलब यहाँ पर दिखेंगे फ्लावर्स में. और यहाँ का वाइल्ड लाइफ इतना रिच तो नहीं है, पर कुछ एक चीज़ें हैं जो यहाँ पे मतलब दिख जाती है आपका. देखो वाइल्ड लाइफ में आपका ब्राउन डियर हो गया, आपका मस्क डियर हो गया, आपका टिपन वुल्फ हो गया, ये चीज़ें आपको दिख सकती हैं यहाँ पे. और ख़ासकर यहाँ पे आईवैक्स जो कि नॉर्मली मतलब हर जगह आपको नज़र आ जाएगा यहाँ पे. और बाकी कुछ वल्चर्स हैं यहाँ पे, वल्चर्स आपका अगर बर्डिंग का शौक है किसी को, अगर बर्डिंग का शौक रखते हैं यहाँ पे कई सारे मतलब माइग्रेट बर्ड्स आते हैं. और यहाँ पे कुछ एक बर्ड्स है जो आपका क्या होते हैं वैगटेल, येलो वैगटेल, व्हाइट वैगटेल, आपका फिंच, ये चीज़ें मतलब आपको दिख जाएंगे, डीपर्स वगैरह. और बाकी यहाँ पे मतलब ज़्यादातर लोग ट्रैकिंग के लिए आते हैं. ट्रैकिंग यहाँ का बहुत फेमस है, ये पहले इतना एक्सप्लोर नहीं था ये ट्रैकिंग यहाँ पे, कहीं बहुत कम लोगों को इस वैली के बारे में पता था. धीरे धीरे आप सोशल मीडिया का थोड़ा टाइम आ गया तो ये चीज़ें आप धीरे धीरे मतलब लोगों के नॉलेज में आ रहा है कि यहाँ पे भी एक मतलब वैली है जो कि मतलब ट्रैकिंग के लिए बहुत फेमस है. और ट्रैकिंग के अलावा यहाँ पे मतलब कई सारे पीक्स भी है जो क्लाइंबिंग पीक्स है, और जितने भी यहाँ पे सारे पीक्स है सारे टेक्निकल पीक्स है. और यहाँ पे एक सबसे हाईएस्ट पीक है हमारा मैनतुसा पीक, माउंट मैनतुसा, जिसकी हाइट है 6,500 मीटर. वो काफ़ी मतलब टेक्निकल पीक रहता है, और ये काफ़ी मतलब चैलेंजिंग पीक में भी माना जाता है. बाकी जो आप मैं ट्रैकिंग की बात करता हूँ, ट्रैकिंग आपका हार्डली यहाँ पे मैक्सिमम पीरियड्स रहता है, मतलब आपका जून मतलब मई एंड से आपका मतलब अक्टूबर एंड तक. तो अक्टूबर के बाद ज़्यादातर मतलब यहाँ पे मतलब ठंड पड़ जाती है. अक्टूबर वैसे भी क्लाइंबिंग वाला सीज़न रहता है. मैंने आपका ट्रैकिंग वाला सीज़न रहता है आपका मतलब मई से लेकर आपका सेप्टेम्बर एंड तक. तो ट्रैकिंग में हम मतलब ये आपका एक हम कहते उसको कैसा रेंज, वहाँ पे 7 लेक्स है. अगर वहाँ तक आप जाना चाहते हो सिर्फ मतलब वो एक हफ्ते का ट्रैक है पूरा, अगर उससे आगे जाना चाहते हो तो वहाँ से आगे आता है जो मैं पहले बता रहा था आपको कंगला पास जो उसकी हाइट है 5,400 मीटर, जो काफ़ी मतलब चैलेंजिंग भी रहता है, काफ़ी टफ भी है. तो वहाँ पे ज़्यादातर
क्रैवल्स है वहाँ पे, मतलब कंगला पास में, तो क्रैवल्स का थोड़ा वहाँ पे डर बना रहता है वहाँ पे। जैसे आप क्या होता है कंगला पास क्रॉस करते हैं, आप वहाँ से आप दूसरी वैली में एंटर करोगे, दूसरी वैली जो आपका जैंटिया वैली आता है, संस्कर वैली, वो भी मतलब टूरिज्म के हिसाब से काफ़ी फेमस है। मैक्सिमम लोग वही मतलब ज़्यादातर मतलब कंगला पास के लिए प्रीफर करते हैं, वो थोड़ा एक्सपेंसिव भी रहता है वो ट्रैक, और उसमें आपका मतलब लोग भी ज़्यादा आपको लगेंगे, इक्विपमेंट्स आपको लगेंगे ज़्यादा, इस वजह से थोड़ा एक्सपेंसिव रहता है वो ट्रैक। बाकी जो आपका मैं कह रहा हूँ कि नॉर्मल जो ट्रैक्स है, ग्रेजुअल ट्रैक, आप मतलब फैमिली के साथ आ सकते हैं आप वहाँ पे, बिल्कुल आप छोटे छोटे जो छोटे बच्चे जो आपके साथ चल सकते हैं उनको लेके भी आ सकते हैं आप वहाँ पे, इवन जहाँ तक 7 लेक्स है वहाँ तक आ सकते हैं आप आराम से। थैंक यू भैया, आपको आपने इतना इंसाइट दिया हम लोगों को, और आपसे फिर से मुलाकात होगा। इस बार तो हमारा ट्रैकिंग हुआ नहीं क्योंकि बर्फ के कारण। देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे कितना स्लो है अभी, ट्रैकिंग अभी ओपन नहीं है, मतलब ये आपका माई मतलब 15-20 के बाद मतलब ऑलमोस्ट खुल जाएगा, तो उसके बाद आप कर सकते हो ये ट्रैकिंग। इस बार थोड़ा ये है कि मतलब थोड़ा बर्फबारी इस बार थोड़ा ज़्यादा हो गया विंडोज में, तो बर्फ अभी मतलब देखो आप साफ नहीं हुआ है, इस वजह से आपका हो नहीं पाया, तो आई एम सो सॉरी फॉर दैट। कोई बात नहीं जी, कोई बात नहीं। यहाँ पे एक चीज़ बता दो आप, यहाँ पे जैसे फ़ोन कनेक्टिविटी का थोड़ा इशू है, तो कांटेक्ट कैसे करना है, क्या है मतलब वो? हाँ, इसका थोड़ा मतलब इशू रहता है, मतलब खासकर मेले तो नहीं है, मतलब पूरे मतलब ये रखते हो मतलब हमारे मतलब जो मयाड वैली है यहाँ पे दो पंचायत है, एक आता आपका चिमगढ़ पंचायत, एक आता ऊपर तिंगट पंचायत, तो तिंगट पंचायत है हमारा, वहाँ पे थोड़ा ज़्यादातर ये नेटवर्क का थोड़ा इशू रहता है कि नीचे जो पंचायत है चिमगढ़ पंचायत वहाँ पे तो कनेक्टिविटी अच्छी रहती है, वहाँ पे टावर वगैरह अच्छे से लगे हैं वहाँ पे, तो वहाँ से तो जो नीचे पंचायत है क्या होता है चिमगढ़ जो पंचायत आता है वहाँ से उदयपुरों के लिए नज़दीक पड़ जाता था, वो मतलब कुछ एक चीज़ है जो भी आता है वो वहाँ पे कर सकते हैं। जो हमारा जो ऊपर वाले मतलब ऊपर वैली वाला जो पंचायत है वो थोड़ा काफ़ी थोड़ा उदयपुर से थोड़ा दूर पड़ जाता है, तो इस वजह से फिर हमें कुछ छोटे छोटे से काम करना पड़ता था, हमें उदयपुर जाना पड़ता उसके लिए। अगर फ़ोन कॉल करें तो फ़ोन कॉल वगैरह तो यहाँ पे हो जाता है, इंटरनेट की सुविधा यहाँ पे नहीं है। ओके जी, फिर से मिलेंगे आपसे। So now we are leaving Miad Valley and going towards Rashil. So we are back to the avalanche zone. This is actually an avalanche which has come up. Hope the landslide is cleared. So we have come to Hirimba Temple. So there has been a warning issued in Manali. We don't want to get stuck most probably over here because situation is bad.